हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो आज मैं आपके सामने फिर एक बार फिर से आया हूँ। गाइज़ आज मैं हिंदी का टाइपिंग टेस्ट देने वाला हूँ आपके साथ। तो गाइज़ देखते हैं उसमें कितनी हमारी स्पीड आती है, ग्रोथ स्पीड, नेट स्पीड, बैक स्पेस काउंट कितनी बार करते हैं हम गाइज़। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एआई टाइपिंग ट्यूटर के वेबसाइट पर जाना है, उसके बाद क्या करना है सिलेक्ट लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है आपको। गुरुति पर करता हूँ मैं गाइज़। इसके बाद आपको 10 नवंबर सेलेक्ट करना है, उसके बाद क्या करना है गाइज़ सबसे हार्ड वाला पैसेज लेना है, आपको हार्ड पैसेज पहले करना है, ठीक है? गाइज़ ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। लेनिन ने सोवियत साम्यवाद की नींव रखी, ये वाला पैसेज है हमारा और ये हम शुरू करने वाले हैं गाइज़। वीडियो पर बने रहे गाइज़, लाइक ज़रूर करना प्लीज़ और प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर करना गाइज़, ठीक है? इससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी गाइज़, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये शुरू हो गया हमारा 5 मिनट का है। टक, टक। कनाडा में आजकल लेख वालेसा सॉरी टूर की चर्चा है। उदाहरण के पूर्व राष्ट्रपति विजेता लेख प्रोडक्टिविटी के 45 वर्ष पूरे हो गए। इस अवसर पर महानायक होने की बारी रुकी। काफी दर्शन पेश किया का कहना है। हम लोग नौकरियों समय आज से एक नई धारा देश को बदलते हैं। कुछ बीसवीं सदी में दो दूसरे पहले दो ऐसे विरोधी
जिन्होंने प्रेरित किया कि बीसवीं सदी जो राजनीतिक धाराओं की पेंडुलम 20वीं शताब्दी सकते हो। तो गाइस देखिए, ये टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट हुआ है और इसमें कितनी स्पीड आई है, 40 की स्पीड आई है गाइस। एक मैंने मिस्टेक की है, मिस्टेक देखते हैं। सबसे पहले मैंने मिस्टेक क्या की है, तो मिस्टेक में मैंने इतिहास को इतिहासा लिख दिया है गाइस। ये बहुत ही बड़ा ब्लंडर किया है मैंने गाइस। ठीक है, तो आपको ऐसा नहीं करना है, बहुत ध्यान से आपको टाइप करना है। और अभी मुझे बहुत स्पीड बढ़ानी है गाइस, ये बहुत कम है। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो में इतना ही। प्लीज चैनल को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब